Okay, students, revision work, and in this revision work, maximum questions are from a half yearly exam or in a sample paper from file handling. Okay, so step by step, we have to execute. Karne, then we will put some questions. कि कैसे paper में MCQ question आ सकते हैं. Students, tell me the header, the module which we have to import for text. Five. For text five. Yes, madam. Quickly give the answer. For text file, there is no any module which we will have to import. Okay? So answer is no any module. Now. Next is for a file handling, we will have to create file object. What is a file object? It is a linking between your Python script with your text file, your external file. So here I am taking f just like a variable name. There is an open function. बेटा जो भी कोई फंक्शन लाइफ के लिए मॉड्यूल नहीं होता वो स्टैंडर्ड पार्ट होते हैं. तो इसके इसका मतलब वो टेक्स्ट फाइल राइट फंक्शन वी आर यूजिंग दीज आर पार्ट ऑफ स्टैंडर्ड लाइब्रेरी. स्टैंडर्ड लाइब्रेरी का पार्ट है, सेम कोड में ही देखते हैं. नाउ ओपन नेम ऑफ द फाइल इन विच यू वॉन्ट टू राइट द डेटा और रीड द डेटा. इट मे बी txt file or it may be dat file. Dat file DOS की file होती है, text file. ठीक है, txt notepad की file. Then you will have to write the mode, file mode. So if we want to write W mode is there. So paper में question कैसे आते हैं कि suppose we want to write the file, तो ये missing है, तो आपने ये बताना है यहाँ पे क्या आएगा. ठीक है, if we are writing the data, mode is W, and we can also use here append mode. Okay, append mode or write mode. Difference between append mode and write mode is that in case mere paas file mein already data likha hua hai, this is my class. Jab aap write mode mein file open karoge, your file is start from here. It means uske baad if you want to write something, your data overwrite it. Here, it means previous data will be deleted, new data will be added. But if you are using append mode, A mode, it means your file will be open, but your cursor will be placed at the end of the file. Okay? It means at the end, yahan pe aayega. It means if you add something, yahan pe data end mein aayega. Okay? तो यहाँ पे सबसे पहले हम राइट मोड में फाइल ओपन करेंगे. राइट मोड में वन थिंग दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इफ फाइल इज नॉट क्रिएटेड इट ऑटोमेटिकली इट विल बी क्रिएटेड. ठीक है, इन राइट मोड, बट इन रिमोट फाइल मोड देयर विल बी एरर मैसेज. नाउ नेक्स्ट इज द स्ट्रिंग विच वाई एस. Yeah, you can get the input from the keyboard. So yahan mein input keyboard mein se le lete hain. Input, enter the string. And for data, f dot write. What do you want to write? S. S is a string. After that, close the file. F dot close means with the help of open function we created the link, but with the help of close function we are going to disconnect, discontinue the link. I am saving this file in desktop. Because I am working in Notepad. Okay. Quickly. Quickly do in your computer system.
सेव दिस फाइल इन डेस्कटॉप. Yes, but quickly putting. Open Python. Open the create a new file. Then type this coding. Save this file in desktop and then execute. After execution, we will find there is a data.txt file automatically created in desktop. Execute this and then open the file data.txt to find out the contents. Yes, online students do the practical. इसके साथ साथ में बेटा आपने practical भी करना है. Next time execute this function again or enter the data, you will find that data will be overwritten. ठीक है? उसके बाद आपने क्या करना है? इसमें simply you will change the mode in order to avoid it. Use A mode. ठीक है? You will find the previous data will remain in the same place. New data will be added. Append mode. Clear? Other modes are, in the case of text file, W mode for writing the data, R mode for reading the data, A mode for appending the data, W plus mode for writing and reading, and R plus reading and writing. Here, one problem is there. In the case of R plus, if file is not there, new file will not be created. Okay, but in this case, if file is not there, new file will be created, and there is an A plus mode, append and reading. Now next is, ये हो गया. Now in this, I am doing some different thing here. I am using eval function, and then अब आपने क्या करना है, जब भी स्टूडेंट्स रिमेम्बर व्हेन एवर यू आर गेटिंग इनपुट ऑफ एनी लिस्ट और टपल फ्रॉम कीबोर्ड, यू वी कैन यू विल हैव टू यूज ईवैल फंक्शन. ठीक है, एग्जीक्यूट होगा, स्क्वायर ब्रैकेट पहले देनी है, देन 10 कॉमा 20 कॉमा 30, देन स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज करनी है. करोगे, डू दिस एंड यू विल फाइंड वन एरर. ईवैल फंक्शन, व्हाई वी यूज ईवैल फंक्शन? For getting the input of any list elements or tuple elements. तो कैसे करना है? जैसे cursor नहीं करेगा, use square bracket, then type first element comma second element comma third element, then square bracket close, and then press enter. Error is there. करो बेटा execute. Error आ गई. क्योंकि write function बेटा simply अभी सुन लो, paper में question भी आ सकता है. Write function can write only the string. ठीक है, ऑन न्यूमेरिक वैल्यू कुछ भी सिंपल, बट इफ यू वांट टू राइट अ लिस्ट, सो देयर इज राइट लाइंस. राइट लाइंस यूज करना है आपने. पेपर में आप पूछ सकते हैं कि इसमें एरर कौन सी है, या ये फिलिंग भी ब्लैंक आ सकता है, यहाँ पे
नीचे लिखा होगा राइट राइट लाइंस, नन ऑफ दिस लाइक दिस, ठीक है. तो हियर इज राइट लाइंस. व्हाई राइट लाइंस? बिकॉज एस इज ए लिस्ट. हो गया है अपना, एक्सीक्यूट हो रहा है. फाइल एंड वांट टू रीड द डेटा, ठीक है. फाइल बनी हुई है और हमने फाइल, अब आपके अगर नोटपैड में ना ऊपर दी नोटपैड फाइल and type 3-4 lines of your choice, okay? Open the same notepad file, data.txt file, type something there, 3-4 lines. Same key file ko. इसमें बताओ क्या प्रॉब्लम आ रही है. ये देखो बेटा, इसको थोड़ा सा ठीक करना इधर. यस, रीजन ये है कि जो आप एंट्री इनपुट करवा रहे हो ना लिस्ट के बीच में वैल्यूज, दैट इज ए न्यूमेरिक वैल्यूज. मैं यहाँ पे थोड़ा सा ठीक कर रहा हूँ. यहाँ पे ऐसे करो, आप स्क्वायर ब्रैकेट में यहाँ पे क्योंकि टेक्स्ट फाइल में सिर्फ टेक्स्ट डाटा जाता है, ठीक है. जब हम वहां से रीड करते हैं ना, तो मैं आपको बाद में बताऊंगा उसकी भी, उसको कन्वर्ट करना पड़ता है. टाइप कास्टिंग इज देयर, जब रीड करेंगे देखेंगे, ठीक है. पहले ये टाइप करो, अब देखना ये सीधे राइट होगा डाटा. डबल कोट्स में ले रहे हो? डबल कोट्स में लोगे ना, एक ही पिन डबल कोट्स, तभी स्क्रीन बनेगी. क्षितिज हो गया, ऑनलाइन स्टूडेंट्स तुम्हारा प्रैक्टिकल पीरियड ऑफ 1 आवर टाइमिंग इज, ठीक हूँ, 7:30 to 8:25 AM. ओके, यहाँ पे फ्यू थिंग्स आर क्लियर. क्षितिज, राइट फंक्शन इज यूज टू राइट ए सिंगल स्ट्रिंग इन द फाइल. राइट लाइन इज यू, इफ यू वांट टू राइट द लिस्ट ऑफ
एलिमेंट्स, ठीक है, तो कौन से एलिमेंट्स होने चाहिए? स्प्रिंग एलिमेंट होने चाहिए, नॉट ए योर न्यूमेरिक, ठीक है। अब हमारे पास है, मैं अपने ओपन द टेक्स्ट फाइल एंड टाइप समथिंग, थ्री फोर लाइन तो हम रीडिंग करने जा रहे हैं। We are going to read the data. आपने ओपन दैट फाइल इन नोटपैड, राइट क्लिक ओपन इन नोटपैड। चलो फाइल्स बना दी ना। ओके स्टूडेंट्स, we will open the file, same file, but mode will be R, okay, reading mode. Now, there are three functions for the read line, read, for reading. One is read. Read will read the data from the current position to end of the file. जब आप file open करते हो तो your cursor is in the beginning of the file. तो इसका मतलब बिगिनिंग ऑफ द फाइल टू एंड ऑफ फाइल ऑल द कंटेंट्स विल बी रिसीव्ड बाय द वेरिएबल, ठीक है, और वो स्ट्रिंग की शेप में आएगा, ठीक है। ये देखो बेटा, मैंने एक स्ट्रिंग ले ली एंड देन f डॉट रीड, इसका मतलब अगर मेरे पास सपोज मेरे पास थ्री लाइंस है, दिस इज स्लैब, वी आर डूइंग पाइथन, आई एम जस्ट गिविंग एग्जांपल, is a language. तो s में क्या सेव होगा, देखो बेटा s में क्या आएगा, s is equal to double quote start ये देखो जी s में ये सेव हो जाएगा। अविश क्लियर, तो s will be the string, तो यहाँ पे s क्या बन गई, स्ट्रिंग बन गई, ठीक है। और इफ यू वांट टू डिस्प्ले दैट प्रिंट s, सिंपली करो यहाँ तक, नहीं करना नीचे को, डू दिस क्विकली, डू दिस बेटा, फोर लाइंस, इश्क़नी रहने डाउट? नो सर। इश्क़नी तो फॉर योर प्रोजेक्ट वर्क आई एम क्रिएटिंग वन डेमो फाइल, ठीक है, तो डेमो फाइल आपको मैं शेयर करूंगा, ठीक है सर। अब इफ आई एम यूजिंग हियर लेंथ ऑफ एस, तो इट विल टेल नंबर ऑफ कैरेक्टर्स इंक्लूडिंग स्पेसेस, ठीक है। तो अगर पेपर में ऐसे आ रहे हैं तो आपने क्या करना है, जो भी आपके पास वैल्यू गिवन होगी उसकी काउंटिंग करनी कैरेक्टर्स अलोंग विद स्पेस, ठीक है। नेक्स्ट इज, अब यहां पे हम थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं इसको, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे लगा रहे हैं स्प्लिट फंक्शन, अब यहाँ पे जो s है दिस इज नॉट ए स्ट्रिंग, लगा दिया, अगर हमने स्प्लिट फंक्शन लगा दिया तो ये बन जाएगा लिस्ट, इसमें फर्स्ट वर्ड देन सेकंड वर्ड देन थर्ड वर्ड, ये सारे जितने वर्ड्स होंगे दैट विल बी एलिमेंट ऑफ दिस लिस्ट, अब
if I am using here length, now tell me what will be the length? The number of words. ठीक है, ये सारे words, क्योंकि words separate हो गए, हर एक word separate हो गया. Clear? आंसर चेक करो कितना आ रहा है. आंसर चेक दी, आंसर 11. आप इसको छोड़ो, आपने जो किया है ठीक है, ये जस्ट गिविंग 11 आ रहा है ठीक है. हमें नहीं नहीं इसको छोड़ो, मैं आप भी क्या किया टाइप, आप अपने कंप्यूटर पे देखो ना कितना आंसर है. चलो अब हम एक सिंपल सा प्रोग्राम करते हैं. मैं कोडिंग दे रहा हूँ यहाँ पे ठीक है. अब आपने कराना इसका आंसर क्या आएगा. Now tell me what will be the answer. But whenever I'm using I in S, I में fat was सबसे पहले first word आ जाएगा. उसको आपने क्या कर दिया? Reverse कर दिया. ठीक है? और reverse करने के बाद I को display कर दिया. अरे आना नहीं चाहिए, मैं check करता हूँ. ठीक, मैं check करता हूँ. Oh, एक मिनट, एक मिनट करो. Reverse is a function of लिस्ट. ठीक है, क्लियर. तो अगर हम यहाँ पे जो हमारे पास एस आया था ना, एस के ऊपर रिवर्स लगाते हैं, इट इज एप्लीकेबल. यहाँ पे कुछ और बात कर लेते हैं. तो इसमें आई okay beta, tell me what is the meaning of this one. It will count number of time the word is in the list. ठीक है, तो जितनी बार होगा उसके में काउंटिंग आ जाएगी. एक और फंक्शन भी इसका है. एक अभी अगर हम यहाँ पे ये करें इसकी जगह पे I dot क्या हो रहा. ओके, यहाँ पे देखो बेटा, इन प्लेस ऑफ read function, if I am using read lines, it will read all the lines from top to bottom. और आपकी लाइन ऐसे बनेगी बेटा, लिस्ट की शेप में ऐसे बनेगी. फर्स्ट लाइन, पूरी लाइन आएगी ऐसे, जैसे लैक. पेपर में ये क्वेश्चन भी आया था कि इसकी डेटा टाइप क्यों कौन सी होगी एस की. दिस इज ए लिस्ट. नाउ प्रिंट एस, क्या आंसर आएगा.
इट इज अ लैंग्वेज वी आर डूइंग पाइथन दिस इज लैंग्वेज डूइंग दिस टू द क्विकली डू दिस Yes, online students, any doubt in this? No, sir. Next is with an in place of read line. अगर आप read lines की जगह read line करते हो बेटा तो आपके पास सिर्फ एक ही लाइन रीड होगी, ठीक है? और अगर इसके बीच में आप नंबर को पैरामीटर भी पास, इट विल बाइट्स, 13 बाइट्स विल 13 कैरेक्टर्स, इट विल बी, तो यूज दैट। इसको मैं डिस्प्ले करके देखो, इसको रीड लाइन विल रीड ओनली द फर्स्ट लाइन ऑफ यहाँ पे सिर्फ आएगा दिस इज लैब ओनली वन, और ये जो है ये
अपेंड मोड में बेटा एंड से शुरू होती है, राइट मोड में बिगिनिंग, रीड मोड में भी बिगिनिंग। तो क्या बेटा अपने इसके आउटपुट बताने में यहाँ पे चेंजेस कर रहा हूँ। व्हाट विल बी द आउटपुट बेटा? यस सर, वी आ जाएगा, तो सॉरी डब्ल्यू आ जाएगा, टी एंड टी एंड डब्ल्यू, ओनली द कैपिटल लेटर। तो आई में एक ही कैरेक्टर आएगा, इफ दैट कैरेक्टर इज अपर देन इट डिस्प्ले ऑन द स्क्रीन, अदरवाइज इट विल नॉट बी डिस्प्लेड ऑन द स्क्रीन। सर सर अगर कोई लेटर मतलब कि बीच में जाकर आए कैपिटल सर, सर जैसे इज है तो सर उसका एस हो कैपिटल, आई ना हो फिर भी आ जाएगा। यस बेटा, जैसे आई यहां पे है, ठीक है, तो आई हियर टी आई डब्ल्यू, ओके सर, ठीक है। नेक्स्ट इज बोलदार बेटा कर लो उसको। नेक्स्ट इज Yes, but tell me. Yes, Radhika, देखो बेटा इसकी आउटपुट क्या आएगी, सारे के सारे बॉबल्स आएंगे, ठीक है। इसका मतलब इफ आई इन आई की वैल्यू में से आई में क्या रहा है, एक कैरेक्टर आ रहा, क्योंकि हमने क्या किया हुआ, रीड फंक्शन लगाया हुआ, ठीक है। स्क्रीन में एक एक कैरेक्टर, ठीक है, दिस टी आ जाएगा, फिर ओ भी यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है। इट विल फाइंड आउट, इट विल डिस्प्ले ओनली द बॉबल्स। Any doubt here? Okay, students, I am going to close the meeting.